प्यारे बच्चों, तो जैसा कि पिछले वीडियो में हम लोगों ने पढ़ा अंक की मात्रा। अंक की मात्रा को हम लोग और क्या कहते हैं? अंक की मात्रा को हम लोग अनुस्वार की मात्रा भी कहते हैं। तो पिछले वीडियो में हमने अंक की मात्रा यानी अनुस्वार की मात्रा से शब्दों को पढ़ा था। इस वीडियो में हम लोग इन्हीं मात्राओं से बनने वाले शब्दों से वाक्य रचना करेंगे। चलिए, इस क्रम में हम लोग आगे बढ़ते हुए सबसे पहले दी गई कविता को साथ में गुनगुनाते हैं। पतंग मेरी उड़ती जाए। बच्चों का प्रिय क्या होता है? पतंग। सर्दी आते ही सबसे पहले क्या उड़ाने का मन करता है? पतंग ना। तो पतंग मेरी उड़ती जाए, आसमान में चढ़ती जाए, दाएं जाए बाएं जाए, घूमे नाचे और इटलाए, ऊपर नीचे गोते खाए, फिर कोई पकड़ न पाए। तो दिए गए शब्दों में पतंग से कितना मजा आ रहा है कविता पढ़ने में। चलिए एक बार और फिर से गुनगुनाइए। पतंग मेरी उड़ती जाए, आसमान में चढ़ती जाए, दाएं जाए बाएं जाए, घूमे नाचे और इटलाए, ऊपर नीचे गोते खाए। कभी ऊपर कभी नीचे पतंग जाती है, फिर भी कोई पकड़ न पाए। तो चलिए इस कविता को आप फिर से गुनगुनाइएगा और हम लोग आगे बढ़ते हैं। चलिए, अब दिए गए शब्दों को हम लोग वाक्यों के रूप में बदलते हुए पढ़ने का अभ्यास करते हैं। आसमान में पतंगे उड़ रही हैं। आसमान में क्या उड़ रहा है? पतंगे। पतंगे कई रंगों की हैं। नंदू भी पतंग उड़ा रहा है। पेड़ पर 2 बंदर बैठे हैं। इन वाक्यों को आप मेरे साथ फिर से पढ़ने का अभ्यास कीजिए। आसमान में पतंगे उड़ रही हैं। पतंगे कई रंगों की हैं। कई रंगों की हैं ना? लाल हैं, पीली हैं, भूरी हैं। और यहाँ कौन पतंग उड़ा रहा है? नंदू। तो यहाँ पे नंदू, पतंगे, रंगों, इन शब्दों में कौन सी मात्रा लग रही है? अंक की मात्रा। बंदर, पेड़ पर कितने बंदर बैठे हैं? 2। चलिए एक बार फिर से इसे पढ़ने का अभ्यास करते हैं। एक हंस, हंस जानते हो ना क्या होता है? हंस तालाब में तैर रहा था। उसके पंख सफेद रंग के थे। हंस का रंग भी सफेद है और उसके पंख कैसे हैं? सफेद रंग के हैं। तालाब का पानी साफ और ठंडा। तो यहाँ पे पंख, हंस, रंग और ठंडा दिए गए शब्द किस मात्रा से हैं? किस ध्वनि के हैं? अंक की ध्वनि यानी अनुस्वार की ध्वनि के हैं। चलिए एक और स्लाइड हम लोग पढ़ते हैं। गंगा एक पवित्र नदी है। गंगा हमारी राष्ट्रीय नदी भी है। गंगा के किनारे कई मंदिर भी हैं। गंगा नदी के किनारे क्या है? कई मंदिर हैं। तो यहाँ पे गंगा और मंदिर में कौन सी मात्रा है? अंक की मात्रा। मंदिर में पंडित जी पूजा करते हैं। मंदिर में कौन पूजा करता है? पंडित जी। मंदिर में से शंख की आवाज भी आती है। तो यहाँ पे गंगा, मंदिर, पंडित, शंख दिए गए शब्द किस मात्रा से संबंधित हैं? अंक की मात्रा से। तो इन वाक्यों को आप क्या करेंगे? पढ़ने का अभ्यास करेंगे। अगले वीडियो में मैं फिर कुछ नया लेकर आऊंगी। धन्यवाद।